दोस्तों मेरा नाम है दिनेश। केडिया टेलीकॉम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बोला था अभी अगले वीडियो में अपने कि मैं आज 9 बजे तक आपको एक वीडियो अपलोड करूंगा जो कि हाफ शूटिंग और फुल शूटिंग फाइंड करने पर होगा। तो दोस्तों आज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में आपको 4 से 5 तरीके आपको मिल जाएंगे जो कि आप हाफ शूटिंग और फुल शूटिंग कैसे फाइंड करना है और कैसे उसको रिपेयर करना है। तो आप ये पूरा नॉलेज लेने के लिए, प्रॉपर नॉलेज लेने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और तभी आपको ये पूरी जानकारी मिल पाएगी। आपको स्किप नहीं करना है। अगर आपने स्किप कर दिया तो फिर आप नहीं बना पाओगे। फिर आप ये कमेंट मत करना कि सर मैं अब हाफ शूटिंग और फुल शूटिंग नहीं रिपेयर कर पा रहा हूँ। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ये पूरा वीडियो देखें, लास्ट तक देखें और वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि और भी अपने जो टेक्नीशियन भाई हैं उन लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, उन लोगों को भी ये जानकारी हो सके, वो भी रिपेयर करना सीख जाएं। और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हम ऑनलाइन कोचिंग भी प्रोवाइड करा रहे हैं जो कि सिर्फ हार्डवेयर की है और उसमें आपको एक हार्डवेयर की है। अगर आपको उसको करना चाहते हैं तो आपको एक ईमेल आईडी आपको देना पड़ेगा और उसी ईमेल आईडी पर आपको वीडियो जाएगा जो कि हार्डवेयर की, सिर्फ हार्डवेयर का। तो आपको उस पर वीडियो जाएगा जैसा अभी मैं बताने वाला हूँ, इससे भी अधिक और इससे भी अधिक इन्फॉर्मेशन उसमें आपको मिलेगी उस वीडियो में, क्योंकि आप उसको पैसा पे करके सीखोगे। ये तो फ्री वीडियो है तो इस पर हम आपको 4 से 5 ही तरीके बताएंगे और अगर आप पे करके सीखना चाहते हो तो आपको और अधिक तरीके बताएंगे कि कैसे उसको फाइंड करना है। ठीक है ना दोस्तों। तो अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन बराबर मिलते रहें मोबाइल रिपेयरिंग से जुड़ी, क्योंकि मैं मोबाइल रिपेयरिंग पर ही बना रहा हूँ वीडियो और इसी पर और अधिक से अधिक मैं वीडियो बनाकर डालना चाहता हूँ। और मेरा इंस्टीट्यूट भी है, केडिया टेलीकॉम इंस्टीट्यूट है और आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। यहाँ पर आपको डिस्प्ले पर जो नंबर दिख रहा है उस पर आप कॉल करके पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो चलो फिर टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं अपना वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं क्या क्या प्रोसेसेस हो सकते हैं एक हाफ शूटिंग और फुल शूटिंग। ठीक है, तो आइए। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे पास 2 पीसीबी हैं यहाँ पे, एक इसमें फुल शूटिंग है और एक हाफ शूटिंग है। तो इसको हम कैसे फाइंड करेंगे ये सभी चीज़ें हम आपको अभी इसी वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं शूटिंग आती कैसे है। एक पेपर्स पे मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हाफ शूटिंग आती है और क्या दिक्कतें आती है जब ये हाफ शूटिंग हमारे बैटरी कनेक्टर पे बताने लगती है। फिर उसके बाद हम वो सभी तरीके देखेंगे कैसे इसमें आपको चेक करना है कि कौन सा कैपेसिटर या फिर कौन सा डायोड, कौन सी कॉइल, कौन सा रजिस्टर शॉर्ट है। ये सभी चीज़ें हम आपको चेक करना अभी बताते हैं। तो पहले आप आइए हम देख लेते हैं कि हाफ शूटिंग दरअसल आती कैसे है। ठीक है, हाफ शूटिंग या फुल शूटिंग कैसे आती है। तो हम एक बैटरी कनेक्टर मान लो ऐसे बना लेते हैं। ठीक है, इस सर्किट के माध्यम से हम बता देते हैं। जैसे कि यहाँ पे 2 कैपेसिटर लगा हुआ है, एक मान लो हम 3 कैपेसिटर लगा देते हैं। फिर उसके बाद एक रजिस्टर लगा देते हैं, फिर उसके बाद एक कॉइल लगा देते हैं। अगर आप ये सब सिंबल नहीं जान रहे हैं तो आप देख लीजिए जा करके, हमारे पीछे वीडियो बहुत सारे दिए हुए हैं जो कि आप देख सकते हैं, या फिर हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके आप देख सकते हैं, या फिर ऊपर एक जो यहाँ पे डॉट पिन होगी ऊपर उस पर आप क्लिक करके उस पर भी देख सकते हो। ठीक है, प्लेलिस्ट में जा करके हमारे। तो आपको हम बता देना चाहते हैं जैसे कि आपने ये देख रहे हैं जैसे कि ये कैपेसिटर है। ठीक है, अगर ये शॉर्ट है या लीकेज है कुछ भी है अगर तो ये क्या काम करेगा। ये जो अगर मान लो पहले ऐसे नॉर्मली हम जब चेक करते हैं इसको हम एक, ये तो ग्राउंड होता ही है हमारा। ठीक है, ये ग्राउंड होता है। तो जब हम पहले इसको चेक करेंगे तो यहाँ पे तो अगर ये ओके कंडीशन में है तो हम जब इसको चेक करेंगे तो अगर रेड को रेड पे, ये प्लस पॉइंट है, ये माइनस। ठीक है, अगर हम प्लस को प्लस पे, माइनस को माइनस पे अगर रखेंगे तो हमें एक आना चाहिए। ठीक है, एक आना चाहिए। ठीक, और यदि हम इसको माइनस पे प्लस को और प्लस पे माइनस को प्रोब को रखेंगे तो हमें रीडिंग 250 से
250 से 600 के बीच में आनी चाहिए। ठीक है, तो हमारी ओके कंडीशन है। और ये आती कैसे, इन सभी का जो रेजिस्टेंस है उसको जोड़ करके ही यहाँ पे देता है। अगर ये हमारा ये शॉर्ट हो गया है हल्का, मतलब ठीक है, ये हमारा शॉर्ट हो गया, लीकेज हो गया, कुछ भी हो गया है, ख़राब हो गया है ये, तो ये इसका जुड़ के तो जाएगा नहीं, और ये ग्राउंड से भी कनेक्टेड है, तो ये जो इधर से करंट आता है वो इधर छोड़ देता है, ग्राउंड भी कर देता है। तो जिसकी वजह से ये हमारे और भी जो लगे होते हैं ये भी हमारे शॉर्ट बताने लगते हैं। कैपेसिटर्स जो इसकी लाइन में है, आप ये जो लाइन देख रहे हैं ये भी शॉर्टिंग बताने लगती है। जैसे कि अभी मैं आपको इसमें चेक करके दिखाऊं तो शॉर्ट तो एक ही स्थान पे होगा, एक ही दो स्थान पे, बट ये कई स्थानों पे बीप मारता है। ठीक है, वो क्या काम करता है, वो ग्राउंड कर देता है पूरे के पूरे हमारे जो भी पिलर में लगे होंगे सीरीज में। ओ सॉरी दोस्तों, इसको पहले हम बीप रेंज पर सेट कर लेते हैं। ठीक है, सेट कर लिया, और देखो जैसे कि ये बीप मार रहा है, तो मार दे रहा है ना बीप, तो हम इस पे अभी चेक करेंगे, कॉल टेस्टिंग करेंगे जैसे, तो यहाँ पे ये कई सारे बीप मारते रहेंगे। देखो अभी जैसे कि ये देखो बीप दे रहा है, दोनों तरफ दे रहा है ना, दे रहा है ना। तो इसी तरीके से ये मतलब ग्राउंड कर देता है। तो हम इसको कैसे चेक करेंगे, किस तरीके से इसको फाइंड करेंगे, ये सभी चीज़ें अभी हम आपको दिखाते हैं और बताते हैं। अगर जब ये रजिस्टर हमारा जो है, ये रजिस्टर मान लो ये कॉइल है, अगर ये सब शॉर्ट होती हैं तो ये क्या करती हैं कि ये जो इसका ये रेजिस्टेंस है अपना बढ़ा लेती हैं या फिर घटा लेती हैं। तो इससे भी हमें पता चल सकता है इसका रेजिस्टेंस। अगर आप वीडियो नहीं देखें, अगर आपको थोड़ी बहुत भी नॉलेज नहीं है, तो आप प्लीज़ जो पीछे हमारा वीडियो बना हुआ है, जो हमने वीडियो पहले से बनाकर डाले हैं, अपलोड किए हैं, आप उसको देख सकते हैं, और देखने के बाद आप इसको ईजीली समझ जाएंगे। ठीक है ना। तो इसकी वजह से हमारे फ़ोन में जो होता है वो प्रॉब्लम होती है शॉर्टिंग के और हाफ शॉर्टिंग की, वो आ जाती है। ठीक है ना। तो जैसे ये शॉर्ट हो गया तो इसका काम तो आना, जो यहाँ पे हमारी रीडिंग आ रही थी वो आना ही बंद हो जाएगी इसके ख़राब होने से, इन दोनों के ख़राब होने से, क्योंकि ये सीरीज में लगे हुए हैं, ये पैरेलल में लगे हुए हैं। तो अगर ओपन कंडीशन आती है हमारी, ओपन हमारे मोबाइल में तीन प्रकार के होती है, हाफ शॉर्टिंग, फुल शॉर्टिंग और ओपन कंडीशन। ठीक है, ये तीन प्रकार की हमारी इसमें जो होती है प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस तरीके में आपका अगर ओपन कंडीशन है तो आप सीधा क्या क्या चेक करेंगे, रजिस्टर चेक करेंगे। ठीक है, रजिस्टर आप चेक करेंगे, कॉइल चेक करेंगे। ठीक है, ये दोनों जो होते हैं, ये दोनों जो कंपोनेंट होते हैं ये सीरीज में लगे होते हैं ज़्यादातर क्या लगे ही होते हैं। तो अगर ओपन कंडीशन आती है तो आप इन लोगों को चेक करें। अगर हाफ शॉर्टिंग और फुल शॉर्टिंग का दिक्कत आती है तो आप कैपेसिटर, डायोड, ये सब चीज़ चेक करिए, और आईसी ये वगैरह वगैरह ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो आइए हम चलते हैं अब कैसे इसको चेक करना है। तो चेक करना मैंने आपको बताया ही था, फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ कि कैसे आपको चेक करना है। ठीक है ना। और वैसे भी आप शायद चेक करना जानते ही हों, फिर भी मैं बता देता हूँ एक बार। जैसे कि ये ब्लैक प्रोब हमारी है, ये रेड प्रोब है, प्लस और माइनस, ये प्लस है ये माइनस है। ठीक है, तो इसको हम बैटरी कनेक्टर पर चेक करेंगे। तो ये देखो जो रीडिंग इस समय आ रही है वो आप यहाँ पे देख रहे होंगे। मल्टीमीटर को बीप रेंज पे सेट कर लेना है और इससे आपको चेक करना है। ठीक है, देखो जो इस समय रीडिंग आ रही है वी वैट की रीडिंग है। वी वैट की रीडिंग जो होगी वो कैसे चेक करेंगे हम, जो हमारा प्लस वाला है उसको माइनस पे और माइनस वाला जो है उसको प्लस पे रखने पे चेक करने पर जो रीडिंग आती है वो हमारी वी वैट की होती है। और यदि माइनस को माइनस पे, प्लस को प्लस पे रखने पर कोई रीडिंग नहीं आनी चाहिए, यदि रीडिंग आ रही है तो वो हमारी हाफ शॉर्टिंग का इशू है। ठीक है, या फिर बीप मार रहा है, जैसे कि इसमें बीप पूरी तरीके से बीप दे रहा है, ये देखो। तो ये फुल शॉर्ट है, ये हाफ शॉर्ट है। ठीक है, तो आप इसको देख लिए आप कैसे होता है। अब हम बात करते हैं इसको किस किस तरीके से आप फाइंड कर सकते हैं। हम आपको बोले थे कि 4 से 5 तरीके हम आपको बताएंगे फाइंड करने के भी और चेक करने के भी। ठीक है, तो हम पहले बात करते हैं कि कैसे चेक करना है, आपको बता दिया। और भी तरीके इसमें है, जैसे कि आप इसको क्या काम करिए, डायरेक्ट आप डीसी मशीन में सेट करिए। डीसी मशीन में
आपको क्या करना है, डीसी मशीन में 3.7 वोल्टेज से ले करके 4.2 वोल्टेज तक आपको सेट कर लेना है। और सेट करने के बाद आपको यहाँ पे करंट देना शुरू करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप इसमें लगाएंगे, डीसी मशीन जो हमारी है वो करंट लेना शुरू कर देगी, ठीक है। मतलब ये पीसीबी जो हमारी है, अगर इसमें हाफ शॉर्टिंग है तो ये करंट लेना शुरू कर देगी। तो इससे हमें पता चल जाता है कि हाँ इसमें हाफ शॉर्टिंग है, ठीक है। और पहला तरीका मैं आपको बता ही दिया कि कैसे इसको चेक करना है, ठीक है। अब इसको हम कैसे फाइंड करें कि, या फिर आप पहले ये जान लीजिए कि कब हमें रिपेयर करना है और कब नहीं करना है, मतलब कब ज़रूरी हो जाता है हाफ शॉर्टिंग। अब मैं आपको बताने चल रहा हूँ कि हाफ शॉर्टिंग जैसे है अगर फ़ोन में, तो उसको कब रिपेयर करना है और कब नहीं। मतलब रिपेयर करना मस्ट, मतलब ज़रूरी हो जाता है, कब ज़रूरी हो जाता है और कब ज़रूरी नहीं है, इस पर हम थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, थोड़ा एक रफ और पेन की ज़रूरत पड़ेगी जिस पर मैं आपको लिख करके बता दूँ। तो जैसा कि आप, अगर आप कनेक्टर, बैटरी कनेक्टर पे चेक कर रहे हैं, चेक करने पे एक तरफ 250 से 600 के बीच में रीडिंग आई और दूसरी तरफ 1 आया हमारा, तो ये तो हमारा ओके कंडीशन है, ठीक है। यदि हमारा 250 से 600 के बीच में एक तरफ आया और दूसरी तरफ हमारा 1000 के ऊपर आ गई रीडिंग, ठीक है, तो उसको हम ओके ही कंडीशन मानते हैं, ठीक है। ओके कंडीशन मानते हैं, क्योंकि अगर जितनी ज़्यादा रीडिंग इसके शॉर्टिंग की आएगी, जितनी ज़्यादा 1000 के ऊपर अगर आती है, 1500 आती है, 1600 आती है, 1800 आती है, तो उसको हम ओके कंडीशन ही मानते हैं, क्योंकि उसमें बैटरी आपकी बहुत कम ही लेती है, वो मतलब बैटरी बहुत कम ही खींचती है, वोल्टेज बहुत कम ही लेती है, ठीक है ना। तो उससे कोई दिक्कत होती नहीं है और फ़ोन हमारा चलता भी रहता है, ठीक है। जैसे कि ये फ़ोन हमारा है, इसमें 1800 के करीब में आ रही है, दिखा देते हैं 1700-1800 के करीब में। तो इसमें रिपेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर आप रिपेयर करना चाहते हैं तो रिपेयर कर सकते हैं। देखो ये आ रही है ना, यहाँ पे आप देखिए, ये देखिए 1800 कुछ समथिंग आ रही है। तो इसको रिपेयर करना कोई ज़रूरी भी नहीं है, और तो ये फ़ोन ईजिली चलता भी रहेगा, इसमें बैटरी का इशू भी कोई नहीं आएगा। तो आप इसको रिपेयर भी कर सकते हो और नहीं भी। लेकिन यही अगर ये रीडिंग जो हमारी 1000 के ऊपर आ रही है, अगर यही रीडिंग हमारी 800 या फिर 600 के नीचे आती है, या मतलब कि 1000 की सीधा हम कहें तो अगर 1000 के नीचे हमारी रीडिंग आती है तो हमें उसको रिपेयर करना मस्ट हो जाता है, ठीक है। उसको रिपेयर करना ही करना है। यहाँ पे आप रिपेयर करें या ना करें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप रिपेयर करना चाहते हैं या फिर नहीं करना चाहते, क्योंकि उससे कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। लेकिन अगर आपका रीडिंग जो इधर है, शॉर्टिंग की रीडिंग अगर 1000 के नीचे आ रही है तो आपको उसको रिपेयर करना ही करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें बैटरी बहुत कम चलेगी, उसका बैकअप एकदम से घट जाएगा। तो आप उसको रिपेयर करना ही करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इसको हमने आपको बताया कि अब कब रिपेयर करना है और कब नहीं रिपेयर करना है। तो अगर आपकी 1000 के ऊपर आपको एबव आता है, जैसे 1500, 1600, 1800 या कुछ भी आता है, तो आपको रिपेयर कर भी सकते हैं और नहीं भी। अगर 1000 के नीचे आती है आपकी रीडिंग तो आपको रिपेयर करना ही करना है, ठीक है। और फिर इसके बाद हम बात करते हैं अब कि हाफ शॉर्टिंग कैसे फाइंड करना है, आपको कैसे ढूंढना है हाफ शॉर्टिंग। जैसे कि मैंने बोला था कि मैं 4 से 5 तरीके आपको बताऊंगा, तो मैं तरीका बताने चल रहा हूं। हमारा पहला तरीका है, सबसे पहले आप इसको क्या काम करिए, आप इसको एक बार पीसीबी से साफ़ कर लीजिए, ठीक है। पीसीबी से क्लीनर से आप इसको साफ़ कर लीजिए। हो सकता है कि कोई डस्ट वेस्ट वगैरह कुछ भी पड़ने से ये शॉर्टिंग हो सकती है। अगर आपके पास पीसीबी क्लीनर है, जैसे कि मेरे पास ये है, केटी का है, ठीक है, तो मैं इससे साफ़ कर लेता हूँ। अगर आपके पास कोई भी क्लीनर है तो आप उससे साफ़ कर लीजिए, और साफ़ करने के बाद फिर चेक करिए कि इसमें शॉर्टिंग तो नहीं है। अगर शॉर्टिंग तब भी नहीं गई है, तब फिर आपका दूसरा स्टेप क्या होता है, आप इसको डीसी मशीन से सप्लाई दीजिए, ठीक है। डीसी मशीन से सप्लाई दीजिए और कुछ देर के लिए इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। छोड़ दीजिए इसको थोड़ी देर के लिए।
छोड़ने के बाद यदि यहाँ पे कोई भी कंपोनेंट गर्म हीट हो रहा है, ठीक है ना, अगर कोई भी कंपोनेंट आपका हीट हो रहा है तो आप उसको रिमूव करें, ठीक है, आप उसको रिमूव करें और रिमूव करने के बाद आप उस कंपोनेंट को चेक करें, ठीक है। मैंने ये भी बोला था कि उस कंपोनेंट को मान लो कि ये हीट हो रहा है हमारा, ठीक है, ये वाला कैपेसिटर मान लो हमारा हीट हो रहा है, ठीक है, तो मैंने इसको रिमूव कर दिया, ठीक है, मैंने रिमूव कर दिया। अब कैसे हम चेक करें कि ये इसी में ही फॉल्ट है, ठीक है, इसी में ही फॉल्ट है, कैसे चेक करें? तो इसको भी चेक करने का मैं तरीका बता रहा हूँ आपको। आप इसको मल्टीमीटर को बीप रेंज पर रखिए और इसके दोनों तरफ चेक करिए, ठीक है, लगा करके प्रोब इसको आप ऐसे चेक करें, ठीक है, आप इसको ऐसे चेक करें। अगर चेक करने पे ये रीडिंग दे रहा है तो ये हमारा शॉर्ट है, कैपेसिटर जो हमारा ये शॉर्ट है, ठीक है, ये कैपेसिटर हमारा शॉर्ट है। तो इसको हम ये हमारा फ़ोन फिर ओके हो जाएगा। अगर ये कैपेसिटर नहीं शॉर्ट है तो हम इसको यहीं पे लगा देंगे और फिर उसी पाथ लाइन में, अब देखो जैसे मैंने कि बताया था कि ये जैसे हमारी पाथ लाइन है और ये हमारा कैपेसिटर लगा हुआ पैरेलल में, तो अगर यहाँ पर का कोई भी कैपेसिटर ख़राब होता है इधर का, तो ये क्या काम करेगा, इधर के जितने भी कैपेसिटर हैं उसको सबको शॉर्ट बताएगा ये, ठीक है, तो शॉर्ट बताएगा। तो एक तरीका तो ये हो गया, आप अगर ये मान लो कि ये ख़राब है ये वाला और आपने निकाल लिया ये वाला, तो यहाँ से निकालने से तो आपकी शॉर्टिंग हटेगी नहीं, ठीक है, आपकी शॉर्टिंग यहाँ पर के कैपेसिटर निकालने से शॉर्टिंग हटेगी नहीं। तो फिर आप इसको फिर से लगा दीजिए और फिर इस वाले के निकालिए, ठीक है, फिर इस वाले के निकालिए, फिर उसको उसी तरीके से चेक करिए जैसे मैंने किसको बताया कि एक आपको रीडिंग नहीं आनी चाहिए, रीडिंग नहीं आनी चाहिए, बीप नहीं आनी चाहिए। अगर बीप आती है तब भी ये शॉर्ट है कैपेसिटर हमारा, और इस पर रीडिंग आ जाती है तब भी ये शॉर्ट है, ठीक है। तो इसको हम इस तरीके से फाइंड कर सकते हैं और जब इस वाले को निकालेंगे और फिर हम जब चेक करेंगे इसको तो ये कुछ न कुछ रीडिंग देगा, ठीक है। अगर रीडिंग देता भी है, ये मान लो ये देता भी है तो ये 250 से अगर कम रीडिंग दे रहा है, ठीक है, 250 से कम रीडिंग, मान लो जैसे अभी मैंने बोला कि ये रीडिंग नहीं देना चाहिए, अगर मान लो ये रीडिंग दे भी रहा है तो ये 250 से कम अगर रीडिंग दे रहा है तो ये शॉर्ट है। अगर 250 के ऊपर दे रहा है ये रीडिंग 400 500 600 के बीच में, तो ये 250 600 के बीच में अगर दे रहा है तो ये ठीक है हमारा, ठीक है ना। तो मैंने जैसे आपको बताया था कि ये अगर शॉर्ट होते हैं तो ये अपना रेजिस्टेंस बढ़ा भी लेते हैं घटा भी लेते हैं। तो उसी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर ये जब इतना हो जाता है तो आपको इसको, इससे कम हो जाता है तो आप इसको शॉर्ट मान सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा हो गया सेकेंड, ठीक है। पहला मैंने आपको बताया था डीसी पावर से नीडर से साफ कर लीजिए, उससे भी हो जाता है, ठीक है, वो मेरे फर्स्ट में था। और सेकंड हमारा है डीसी मशीन से चेक करना, ठीक है, अगर हीट हो रहा है तो। और तीसरा हमारा है मल्टीमीटर, मल्टीमीटर से चेक करना। मल्टीमीटर से हम कैसे चेक करेंगे, ठीक है ना। तो हमें एक प्रोब को, जो हमारा रेड प्रोब है, पहले हम इस पर देख लेंगे कितनी हमारी रीडिंग आ रही है, ठीक है, हमारी कितनी रीडिंग आ रही है 1800 के कुछ समथिंग आ रही है। तो आपको करना क्या है, आपको ये प्रोब जो है इसको आपको यहाँ पे मतलब रेड प्रोब को ग्राउंड कर देना है, और माइनस प्रोब को आपको जो बड़े बड़े कैपेसिटर आपको दिख रहे हों आप उस पर ऐसे चेक करिए, ठीक है, आप उन सभी पे ऐसे चेक करिए कि किस पे हमारी रीडिंग जो शॉर्टिंग वाली रीडिंग है वो आ रही है, ठीक है। आप उस पर चेक करो और चेक करने के बाद आप उस कैपेसिटर को निकाल के देखो, या फिर आप ये भी ऐसे यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, ऐसे इसको प्लस पॉइंट पे रख करके बैटरी कनेक्टर के, और यहाँ से भी चेक कर सकते हैं इसको, ठीक है। एक तरफ इसको क्या बोला, कंटिन्यूटी देना चाहिए और एक तरफ रीडिंग आएगी, ठीक है। तो आप उसको ऐसे चेक कर सकते हो इस तरीके से भी। तो एक तरीका तो ये हो गया, जैसे कि मैंने आपको बताया कोल्ड टेस्टिंग इसको कहते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे एक प्रोब रखना है, ऐसे रेड प्रोब को ग्राउंड कर देना है, और ब्लैक प्रोब से आपको सभी कंपोनेंट को एक एक करके चेक करना है। जितने भी पहले बड़े कंपोनेंट है आपको उसको ऐसे चेक करना है कि उस पर कितनी रीडिंग आ रही है। अगर रीडिंग हमारी इतनी आ रही है तो आप उसको रिमूव कर सकते हैं, या फिर रीडिंग हमारी 250 से नीचे आ रही है। देखो मतलब दो तरीके हैं, यह तो आपकी रीडिंग आनी चाहिए, हमारी जो शॉर्टिंग की है वो आ जाएगी। मान लो हमारी शॉर्टिंग की एक उदाहरण के तौर पे हम लेते हैं कि हमारी शॉर्टिंग आ रही है मान लो 700, ठीक है, 700 आ रही है। तो आप इसको ऐसे कोल्ड टेस्टिंग में जब चेक करेंगे इसको ऐसे, तो यहाँ पे अगर कहीं पे 700 मिल गया, 700 मिल गया तो भी हम उसको
उस कैपेसिटर को निकालेंगे, ठीक है, उसको रिमूव करेंगे। और यदि ये नहीं, हमें 250 से कम की रीडिंग भी मिल गई, 250 से कम की रीडिंग अगर मिल गई तो भी हम उसको एक बार निकाल करके चेक करेंगे, क्योंकि वो 250 से कम अगर रीडिंग आ रही है कैपेसिटर पे तो वो हमारा शॉर्ट ही है, ठीक है। तो एक तरीका ये हो गया, ये हमारा हो गया 3, ठीक है, तीसरा हो गया। और एक तरीका मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि इसी पे ही है, वो भी तरीका ऐसे ही है। जैसे कि आपको क्या करना है कि अगर कोई कैपेसिटर, जैसे कि मैंने इसमें बताया कि इतनी रीडिंग आनी चाहिए, ये एक तरीके से हो गया। दूसरा तरीका ये मतलब एक तरीके से इससे निकाल सकते हैं, इस तरीके से। एक तरीके से ये अगर 250 से नीचे आ रहा है, मान लो कि 700 आ रहा है हमारी रीडिंग और 700 उस पर रीडिंग मिल गई तो निकाल देना है। और यदि 250 से कम की रीडिंग आती है तो निकाल देना है। यदि दोनों तरफ से बीप मार रहा है पीसीबी पे हमारे, अगर दोनों तरफ से, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, इस पीसीबी में बहुत सारे ऐसे कैपेसिटर हैं, ये देखो, जैसे कि अभी आपको मैंने दिखाया था यहाँ पे कि ये देखो बीप मार रहा था दोनों साइड से, देखो दे रहा है ना बीप। तो ये भी हमारा कैपेसिटर शॉर्ट हो सकता है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये ही शॉर्ट है, लेकिन शॉर्ट हो सकता है। या फिर जैसा कि मैंने अभी सर्किट में बताया था आपको कि ये वाला कैपेसिटर शॉर्ट हो गया है अगर, तो ये भी इसको भी शॉर्ट कर देगा, ये बताएगा कि यहाँ पे भी शॉर्टिंग है। लेकिन आपको यहाँ तक पहुँचना है तो आप इसको निकाल करके पहुँच सकते हैं, जैसा कि इसमें दिखाया मैंने आपको कि यहाँ पे आपको बीप मारेगा दोनों साइड से। तो हमारा कैपेसिटर है या फिर रजिस्टर है, वो दोनों तरफ से बीप नहीं मारना चाहिए। कोल्ड टेस्टिंग में कोई भी कंपोनेंट दोनों तरफ से बीप नहीं मारेगा, केवल नेटवर्क सेक्शन को छोड़ करके, ठीक है। अगर आपको नेटवर्क सेक्शन पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप वीडियो देख लेना, ठीक है। आप ये नेटवर्क सेक्शन ये रहा इसको छोड़ करके, ठीक है, नेटवर्क सेक्शन को छोड़ करके बाकी किसी में दोनों तरफ बीप नहीं आनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई भी कैपेसिटर पर बीप आती है, आप अगर यहाँ पे जैसे देखो, यहाँ पे कोल्ड टेस्टिंग में चेक करोगे तो एक तरफ इसमें भी आएगा और एक तरफ नहीं आएगा, ठीक है ना। तो आप इस तरीके से इसको चेक कर सकते हैं और आप फाइंड कर सकते हैं। तो अगर दोनों तरफ से बीप हमारा कैपेसिटर मार रहा है या रजिस्टर मार रहा है, तो उसको भी एक बार हम निकाल करके देख लेंगे कि कहीं वो वाला तो शॉर्ट नहीं है। और निकालने के बाद आपको मैंने बताया है कि उसको कैसे चेक करना है। दोनों तरफ से चेक करने पर उसकी अगर रीडिंग 250 से कम आती है या फिर बहुत ज़्यादा रीडिंग बता रहा है तो वो शॉर्ट है, ठीक है ना। और बीप मार रहा है तो भी वो शॉर्ट है। अगर रजिस्टर है तो आपको यहाँ पे एक और चीज़ मैं बता देता हूँ। अगर रजिस्टर है हमारा, ठीक है, तो रजिस्टर अगर 100 ओम से कम का होगा तो वो बीप मारेगा, ठीक है ना। तो उसको हम ओम रेंज पर सेट करके हम देख लेंगे कि वो शॉर्ट है कि नहीं है, ठीक है ना। तो अगर 100 ओम से अधिक का होगा तो वो बीप नहीं मारेगा, ये भी आपको याद रखना है। अगर आपको ये सब चीज़ें नहीं पता तो आप पीछे का वीडियो देख लें। कुछ ज़्यादा लंबी हुई कि क्या वीडियो यार। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको आप चेक कर सकते हैं अच्छे से, ठीक है। तो ये हमारा अगला तरीका हो गया। अब एक और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसे कि बहुत से हमारे फ्रेंड्स ये पूछते हैं कि जैसे हमने जो कैपेसिटर निकाला, इस पर भी मैंने बोला था कि जो कैपेसिटर निकालते हैं क्या उसको लगाना ज़रूरी है। मैं आज आपको ये भी बता देता हूँ कि वो कैपेसिटर लगाना ज़रूरी है या नहीं है। तो इस पर भी कुछ बात कर लेते हैं। आपको अब पता चल गया कि आप कैसे इसको कोल्ड टेस्टिंग करके आप निकाल सकते हैं इसको, या फिर उससे कनेक्ट करके निकाल सकते हैं। या फिर एक पेस्ट आता है जिसका स्मोकिंग गैस करके, स्मोकिंग पेस्ट नाम होता है उसका, ठीक है। या फिर आप लोहबान जो होती है उसको ला करके आप आयरन के माध्यम से उसको ऐसे धुएं के उसको जब छुआएंगे तो उसमें धुआं निकलेगा। तो आपको क्या करना है, उस पेस्ट में ऐसे लगाना है और लगाने के बाद इस सभी कंपोनेंट पे ऐसे हल्का हल्का आपको दे देना है, ठीक है ना। तो ये वाइट सा हो जाएगा। वाइट सा जब हो जाएगा तो आप जब इसमें डीसी मशीन जैसे ही लगाएंगे तो वो फिर से ब्लैक हो जाएगा। तो जो हिस्सा हमारा ब्लैक होगा वो हमारा शॉर्टिंग है, ठीक है। तो एक तरीका ये भी हो गया आपका। और अब हम बात करेंगे कि जो कैपेसिटर हम निकालते हैं क्या उसको लगाना ज़रूरी है या नहीं। तो ये चीज़ पर भी हम थोड़ा बात कर लेते हैं। जैसे अगर आप चार्जिंग सेक्शन की बात करें, अगर आप चार्जिंग सेक्शन में अगर वो कैपेसिटर लगा हुआ है आपके चार्जिंग सेक्शन में, तो आप उसको लगा भी सकते हैं कैपेसिटर को और नहीं भी। या फिर मैं कहूँ ऐसे किसी भी सेक्शन में ऐसे में लगा हुआ है जहाँ पे वो सिर्फ मतलब फ़िल्टर का काम कर रहा है, बूस्टिंग का काम वहाँ पे नहीं हो रहा है। मतलब बूस्ट कॉइल के पास में सीधा मैं कहूँ मैं कहूँ तो अगर
बूस्ट कॉइल के पास में अगर वो लगा है जहाँ पे बूस्ट हो रहा है हमारा वोल्टेज, अगर वहाँ पे लगा हुआ है कैपेसिटर, तो वहाँ पे आपको उसको चेंज करना नहीं, मतलब चेंज करके छोड़ नहीं देना है, उसको निकाल करके छोड़ नहीं देना है, उसके स्थान पर हमें लगाना ही पड़ेगा उसी साइज का, उसी सेक्शन से आपको निकाल करके। ये भी नहीं है कि मैंने ये निकाला डिस्प्ले सेक्शन से, अगर डिस्प्ले सेक्शन में मान लो जैसे कि लाइट सेक्शन का आपका ये कैपेसिटर शॉर्ट था, आपने निकाल दिया, तो वहाँ पे बूस्ट कॉइल भी रहती है, बूस्ट होता है वहाँ पे, ठीक है, हमारा जो वोल्टेज है बूस्ट होता है, तो ये आप निकाल देंगे तो ये हमारी जो बूस्ट बूस्ट होता है यहाँ पे ये बूस्ट नहीं होएगा, मतलब फिल्टर तो करेगा लेकिन बूस्ट नहीं होएगा। ट्रांजिस्टर उसको फिल्टर करेगा मॉसफेट, लेकिन हमारा जो वो काम है, मेन काम है, बूस्ट नहीं करेगा और करंट नहीं बनाएगा, जिसकी वजह से हमारी लाइट की प्रॉब्लम फिर आ सकती है। तो इसलिए आप उसको लगाइए। अब मैं आपको सीधे शब्दों में कहूँ अगर, तो जैसे कि आप अगर बूस्ट कॉइल के पास या बूस्ट जहाँ पे भी करंट होता है, तो वहाँ से आप अगर कैपेसिटर निकालते हैं तो आप उसको रिप्लेस करिए उसी साइज़ का, सेम साइज का, और लाइट सेक्शन का है तो लाइट सेक्शन से, डिस्प्ले सेक्शन का है डिस्प्ले सेक्शन से, या फिर जिस सेक्शन का है उसी सेक्शन से आप दूसरे पीसीबी में से निकाल करके किसी जो ख़राब फ़ोन पड़े हों आपके पास उसमें से निकाल करके उसको लगा दें, ठीक है। तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी और आपकी शॉर्टिंग भी हट जाएगी और कोई अधिक दूसरी प्रॉब्लम इसमें नहीं होएगी, ठीक है। तो इस तरीके से मैं आपको अगर हाफ शॉर्टिंग और फुल शॉर्टिंग और कैसे निकालते हैं, तो लगाना है या नहीं लगाना है, और किस तरीके से हाफ शॉर्टिंग आती है, इन सभी चीज़ों पर हमने बात कर लिया है। और ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया दोस्तों, जो कि इतना ज़्यादा लंबा होने के चांसेस नहीं थे, मैं भी नहीं सोच रहा था इतना लंबा हो जाएगा, लेकिन आपको प्रॉपर जानकारी देने के लिए ये इतना लंबा हो गया है। तो दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें दोस्तों, ठीक है। और कमेंट में करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, और जो भी आपको दिक्कतें हों इस वीडियो में, अगर आपको जहाँ पे नहीं समझ में आया आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, देते हैं आपसे अलविदा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।